तो साहब जी ऐसा है कि जगत में कोई नहीं है परमानेंट। तेल चमेली चंदन साबुन हर चाहे लगाओ वाला सेंट, जगत में कोई नहीं परमानेंट। आवागमन लगा इस दुनिया में, जगत है रेस्टोरेंट। अंत काल में उड़ जाएंगे तेरे तम्बू टेंट, जगत में कोई नहीं परमानेंट। हरिद्वार चाहे काशी मथुरा घूमो दिल्ली कैंट, नाम हरि का मन में राखो, धोती पैरो चा पैंट, जगत में कोई नहीं परमानेंट। राष्ट्रपति हो जनरल कर्नल और चाहे हो लेफ्टिनेंट, काल सभी को खा जाएगा लेडी हो या जेंट्स, जगत में कोई नहीं परमानेंट। परमानेंट हमें यहाँ नहीं, इसलिए प्रेम से रहो और वृंदावन बनाओ हर घर घर में। प्रेम से रहो, क्या रखा है, सब कमाया धमाया सब यही छोड़ जाना हमने। पर सब जगह हाथ जोड़ गए बेल करो तो प्यार प्रेम जो बदरी भी क्या है जी। और वृंदावन उसी को कहते हैं। हमें भी वो जो